हेलो स्टूडेंट, हम लोग बकरिया दरी वाटरफॉल का लाइव कवरेज करने के लिए आए हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं हमारे पीछे बहुत लंबा वाटरफॉल है ये और काफ़ी बड़ा कैंपस इसका है। जैसे हम लोग देख रहे हैं कि इसका लाइव कवरेज कर रहे हैं। तो बकरिया दरी फॉल इसको बोलते हैं। ये मिर्ज़ापुर डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। अभी टांडा फॉल हम लोग चल रहे हैं, उसी का वाटर सप्लाई यहाँ तक आ रहा है। और इस तरह से देख रहे हैं आप, काफ़ी लंबा इसका कैंपस है, काफ़ी भीड़ है यहाँ पे। है तो बहुत छोटा ही, ऊंचाई से वाटरफॉल नहीं है ये, डायरेक्टली समतल वाटरफॉल इसे कह सकते हैं। तो इस तरह से इसका स्वरूप है जैसा आपको दिखाई दे रहा है। तो वाटरफॉल जैसा आपको इसके पहले भी हमने लाइव कवरेज कर चुके हैं कि जैसा आप जानते हैं कि जो पहाड़ी वाटरफॉल होते हैं, यानी जो माउंटेन से डायरेक्टली वाटर सप्लाई होता है, उससे जो है ज़्यादा पावरफुल होता है, उसमें ज़्यादा वाटर प्रेशर होता है। इसमें प्रेशर इसलिए कम है इतना ज़्यादा क्योंकि ये ऊंचाई से नहीं आ रहा है। तो आगे हम लोग टांडा फॉल पर भी लाइव कवरेज करने चलेंगे। इसको बकरिया फॉल बोलते हैं। ये मिर्ज़ापुर डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। मिर्ज़ापुर डिस्ट्रिक्ट से लगभग समथिंग 20 किलोमीटर लगभग एबव होगा। और इस तरह से इसे बकरिया वाटरफॉल के नाम से ये जाना जाता है। तो काफ़ी बड़ा कैंपस है। कैमरे को घुमाएंगे और दिखाएंगे। जैसे जिस तरह से दूर दूर तक दिख रहा है इसका काफ़ी बड़ा कैंपस है। कैमरे को इधर से पास से कवरेज करेंगे थोड़ा सा साइड में।